हाय, मेरा नाम मोहित शर्मा है और मैं क्लाइंट और ब्रांड एम्बेसडर हूँ एडवांस हेयर स्टूडियो का। मैं अराउंड 27-28 साल का था जब मेरे बाल झड़ने शुरू हुए और मुझे लगा कि मुझे उसी टाइम उसको रोकना बहुत ज़रूरी है, ना कि बहुत लेट होने के बाद उस पर डिसीजन लेना। अनलाइक कि जो दूसरे बंदे हैं जब उनके बाल झड़ने शुरू करते हैं तो वो बहुत लेट कर देते हैं उस चीज़ को और बहुत ही ऑब्वियस कर देते हैं दूसरे लोगों के लिए कि वो कहीं ना कहीं गंजा होना शुरू हो गए हैं। अभी रिसेंटली एडवांस हेयर स्टूडियो रेजोल्यूशन 2020 के साथ आया है, जिसमें आप अच्छे से अच्छे ट्रीटमेंट के साथ अपने बालों को वापस पा सकते हैं और उनके साथ अच्छे से अच्छी स्टाइलिंग कर सकते हैं और अच्छे से खेल भी सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम है, आप एडवांस हेयर स्टूडियो के स्पेशलिस्ट के पास जाके अपनी सारी की सारी प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हैं। आपको कौन सा प्रोसीजर फॉलो करना है वो सब आपको बता सकते हैं और ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे अफोर्डेबल बजट वाली कॉस्ट में मिलने वाली हैं। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही किफ़ायती ऑफर है।